दोस्तों, इस घोड़े का मालिक बहुत ही निर्दयी व्यक्ति है और वह इसे बार बार पीटता है। भारी शरीर के कारण घोड़ा कीचड़ में फंस जाता है और जोर जोर से हिनहिनाने लगता है। गांव वाले उसकी मदद के लिए आते हैं, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद उसे निकाल नहीं पाते। तभी एक किसान घोड़े को देखता है और तुरंत बचाव दल को सूचना देता है। बचाव दल मौके पर पहुंचता है और घोड़े को निकालने का प्रयास करता है। वे उसके शरीर पर रस्सी बांधते हैं और हेलीकॉप्टर की मदद से उसे बाहर निकालते हैं। आखिरकार घोड़े को सुरक्षित स्थान पर ले जाकर बचा लिया जाता है। ये क्या दोस्तों, क्या आपने अभी तक इस बचाव दल को सब्सक्राइब नहीं किया?